ये कॉस्मिक बाइट का GK13 कीबोर्ड है मैकेनिकल स्विचेस के साथ, जिसमें ITOMO के स्विचेज आते हैं जो काफ़ी अच्छा चलते हैं। ऑलमोस्ट 5 साल पुराना कीबोर्ड होगा, बट इसके कुछ स्विचेज काम नहीं कर रहे थे, जिसको मैंने अभी रिप्लेस किया है। मैंने ITOMO वाले स्विचेस को चेरी MX रेड वाले से रिप्लेस किया है। हियर इज द प्रोसीजर। तो GK13 जो कीबोर्ड है ये हार्ड स्वैपिंग फैसिलिटेट नहीं करता, तो इसके लिए आपको कीबोर्ड को ओपन करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको सारी कीज़ वो पुलर से निकालना पड़ेगा। देन यू हैव टू ओपन ऑल दोज स्क्रूज, और फिर ऊपर का टॉप निकाल करके अब आपको फिर वो क्या बोलते हैं PCB का एक्सेस हो जाएगा। वहाँ से फिर आप सोल्डरिंग करके स्विचेस को निकाल सकते हैं और दोबारा नए वाले स्विचेस को फिक्स कर सकते हैं। ये सारा प्रोसीजर स्टार्ट करने से पहले आप पूरे कीबोर्ड का कंप्लीट फ़ोटो लेकर रख लेना, और जब आप कीज़ को निकालते हो पुलर से तो उसको, जैसे मैंने इस वीडियो में दिखाया आपको, आप उसी वे में अरेंज कर लेना, ताकि आपको रीफिक्स करने में कोई इशू ना आए, कोई कीज़ इधर का उधर ना हो जाए। सो दैट यू कैन फॉलो, बट पिक्चर इज नेसेसरी। कई बार आप भूल जाओगे कि कौन सा किधर लगता है, इफ़ यू आर डूइंग DIY। दैट्स ऑल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।